i10 ग्रैंड है, 2 पे आरपीएम आके आरपीएम रुक जा रहा है भैया और मिसफायर होने लगता है। चलिए आपको इंजन की ओर देखते हैं। इंजन की आवाज़ खटखटाहट आता है, आवाज़ भी था ना कि आइडल 2 पे आके रुक जा रहा था, वो प्रॉब्लम सॉल्व हुई है। इसको हम लोग इंजेक्टर को कोडिंग किए, ये प्रॉब्लम सही हो गया। देखिए इतना आरपीएम आके 2 पे अब नहीं रुक रहा, डाउन हो जा रहा है। 1 पे आ गया ना, प्रॉब्लम इसका सॉल्व हो गया अभी।